इतना लोड क्यों लेते हैं मेरे को पता नहीं यार। एक बार देखो इसका हालत तो देखो यार, लग रहा है इसके साइड से निकलने में भी मुझे डर लग रहा है। Reach your destination by 5:43 p.m. Hey guys, good evening everyone and welcome back to my channel। अभी तो थोड़ा जिसका डर था वही हो गया। एक्चुअली मैं अभी जा रहा हूँ कार लेके जलेश्वर जा रहा हूँ, बिकॉज वहाँ पे एक शोरूम है बाइक का, रॉयल एनफील्ड का ही है। और मेरे घर से जो डिस्टेंस है जलेश्वर वो है, मैप पे दिखा रहा है 33 किलोमीटर। आई थिंक यार वीडियो बहुत शेक हो रहा होगा, बिकॉज कार के ऊपर मैंने ऐसा बिठा के रखा है, बस गोप्रो से शूट कर रहा हूँ। और पता नहीं अभी फेस कैसा आ रहा होगा, कि डार्क या फिर लाइट है, आई डोंट नो, एडजस्ट कर लेना थोड़ा। तो अभी जा रहा हूँ रॉयल एनफील्ड के शोरूम पे। बेसिकली आज बाइक देखने जा रहा हूँ। आज 2 साल से मैं ट्राई कर रहा हूँ कि एक नया बाइक ले, अभी 2 साल से मैं वेट कर रहा हूँ अपना बाइक का। तो आज तो डिलीवरी लेने नहीं जा रहा हूँ, बस बाइक देखने जा रहा हूँ। मेरे दिमाग में 2 बाइक है, मतलब एक ही बाइक था पहले, बट अभी नया दूसरा और एक आ गया। तो जो है आपको पता होगा शायद, थंडरबर्ड X350 और दूसरा जो है रॉयल एनफील्ड हिमालयन। तो दोनों में से ही मैं किसी एक को चूज़ करने वाला हूँ। पहले तो था मेरा डिसीजन हिमालयन पे ही था टिका, बट अभी नया थंडरबर्ड X आया है, उसका भी लुक्स बहुत अच्छा है। और सबसे बढ़िया बात है कि उसमें ट्यूबलेस टायर डला हुआ है, तो वो थोड़ा फ़ायदेमंद हो सकता है। और मुझे ये भी सोचना चाहिए कि यार बस हिमालयन अगर लूँगा तो बस लॉन्ग राइड में भी, मतलब सिर्फ लॉन्ग राइड में ही ज़्यादा अच्छा कंफर्टेबल मतलब रहेगा वो। लेकिन अगर मैं सिटी राइड के बात करूँ, मतलब जैसे कि थोड़ा अपने मार्केट पे घूमना, कहीं पे थोड़ा जाना, तो उसके लिए मतलब थंडरबर्ड X एक नंबर रहेगा, बिकॉज उसमें थोड़ा डैशिंग लगने वाला हूँ ऑब्वियसली, बस बेकार बातें हैं। तो अभी चलते हैं। और उड़ीसा से मैं बाइक ले रहा हूँ, बिकॉज हम लोगों का जो वेस्ट बंगाल का जो शोरूम्स है, उसमें आप अगर बाइक लेते हो, मतलब कोई भी बाइक अगर लेते हो, तो उसमें उड़ीसा के प्राइस से 7 से 8 हज़ार रुपये ज़्यादा लगता है। तो चलिए अब थोड़ा रोड का मज़ा लीजिए, जो आपको टाइम लैप्स में देखने को मिलेगा अभी। और पहुंचने ही वाला हूँ, कितना दूर है अभी, और 24 किलोमीटर है ओनली। फाइनली ऐसे तैसे करके पहुंच गया। गूगल देवता ने हमें बहुत घुमाया भाई साहब, मतलब मेन रोड से ना ले जाके इधर उधर से घुमा के हमें यहाँ तक पहुंचा दिया। और ये रहा रॉयल एनफील्ड का शोरूम। अभी शोरूम पे जाते हैं और जिनसे बात हुआ था उनसे बात करते हैं। एक बार पहले कॉल कर लेता हूँ। হ্যালো, হ্যাঁ কোথায় দাদা? শোরুমে। আপনি কোথায় আছেন? আজ আপনি শোরুমে আছেন? আমি শোরুমের বাইরে। ওকে ওকে, শোরুমের বাইরে। আচ্ছা ঠিক আছে ওকে, আসছি। লেটস গো। এই করে
गया था टेस्ट राइड लेने और दोनों में से मतलब एक को चूज़ करना था और मैंने क्या किया चूज़ करके बाइक बुक करके चलाया। तो ये वीडियो यहीं तक और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और तब तक के लिए बाय बाय, सेफ ड्राइव सेफ लाइफ एंड ऑलवेज